इस कीड़े में क्या करंट है जो इसको मैं टेस्टर्स ये की मदद से देखो पकड़ रहा हूँ? भाई, दरअसल जंगल में रहने वाले सबसे भयानक कीड़े हैं। इसके गर्दन से ही इसका आवाज़ होता है। जंगल में ऐसे कीड़े की आवाज़ से घना जंगल और भी भयानक लगता है। जैसे कि आपको मैं बताया कि इसके गर्दन से ही आवाज़ होता है और ये दिखने में तो है छोटा सा, लेकिन इसका आवाज़ बहुत ही ज़्यादा है। ऐसी आवाज़ के लिए इसका नाम झीझी कीड़े हैं। बेसिकली ऐसे कीड़े जंगलों में ही पाए जाते हैं। जहाँ पे बड़ा बड़ा पेड़ होते हैं वहाँ पे भी ये दिख जाते हैं। तो दोस्तों ये मेरे घर के पास में दिख गया तो आपके साथ ये मैंने शेयर किया। चल तुझे छोड़ देता हूँ अभी। जा, इधर जा, इधर जा, इधर जा रे, नहीं इधर तो जा। किसी को भी ये काट सकता है, इसीलिए रास्ते के एक कोने में इसको बस, छोड़ दिया। चल।